आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई साहब। भैया खाने में बढ़िया कहीं चटपटी चीज लगा दो। खाने में तो भैया हम आपको ऐसा कुछ खिलाएंगे जो जिंदगी में नहीं खाए हो आपने। तो देखियो देखियो लग रही है। बाबूजी खाया है पहले कभी ऐसा कुछ? ये बाबूजी आपके लिए बाहर देश से मंगवाया है हमने स्पेशल। भैया कहीं है यो? बाबूजी पूछने का नहीं बस खाने का आपके लिए है ये, बस आपके लिए। लेंडा है ये। बारिश हो रही है को मतलब है कहीं भी खवाड़ दे को कहीं। भली घरे सूखी रोटी खा लेंगे पर ये नहीं खा रहे। रेंदे भैया मत लगा। ए बाबूजी थोड़ा सा चेक के जाने का बाबूजी आने का। चेक के जाने चल रही